الحمدللہ للہ چھت پر آ گئے ہیں، دیکھتے ہیں برڈ کی صورتحال کیا چل رہی ہے. ماشاء اللہ جی، اوکے سب کی پارٹ اور صاحب کی نظر مارنے کیا ہے، ان کے لڑتے بہت ہیں. الحمدللہ یہ بھی اوکے سارے. السلام علیکم، یہ کہتا ہوں آپ سب کیسے ہوں، اچھے کرتے ہیں شروع یا کام شام جو نا بورڈ وغیرہ لگانے والا وہ اسٹارٹ کر دیا ہم نے. ٹھیک ہے ان شاء اللہ یہ بھی جو نا ہمارا کام اوکے ہو جائے گا. چیک کریں سارے بورڈ جو نا سیٹنگ وغیرہ کر کے رکھ دیے، انہیں بھی دانا پانی ڈالنا ہے ہم نے، انہیں بھی ان شاء اللہ ڈال دیں. پہلے یہ کام جو ہے اپنا ختم کر دیں، اور جو مشینیں لگے ہیں اپنے کام پہ یہ الحمد للہ جو سارے لگ گئے ہیں، یہ رہتے ہیں ابھی، باقی یہ سارے چینج کر دیے ہیں. اس سائڈ کے بھی چینج ہو گئے، ایل ای ڈی لگی تھی وہ خراب ہوئی پڑی ساری، اس لیے یہ لائے لے کر آئے ہیں نئے. اور الحمد للہ جو ادھر بھی ہو گئے ہیں چینج، اور ساتھ میں ادھر بھی ہو گیا چینج، ٹھیک ہو گیا. باقی چلتے ہیں بائک، بائک صورت حال دیکھو، اور باقی کی یہ لائٹیں ہو رہی ہیں. اور ادھر کا بھی جو نا لگ گیا ہمارا، یہ باقی رہ گئے کتنے کتنے رہ گئے ہیں، دو چار چھ آٹھ، آٹھ رہ گئے. جلدی جلدی کرو اپنا کام، یہ جی مرا یہ آخری بورڈ بھی لگ گیا اس کمرے کا، دو یہ لگ گئے. یہ ایل ای ڈی پوائنٹ جو کہ تھوڑی دیر بعد لگے گی. اور آگے الحمد للہ جو ہے نا ہمارا کام کمپلیٹ ہو گیا سارا، نیچے والا بھی اوکے فنش ہو گیا کام سارا ہمارا. وہ انورٹر یہ لگ گیا، یہ بھی الحمد للہ کام جو ہے ہمارا اوکے ہو گیا. کل بس کسی وجہ سے بنا نہیں پایا، وہ لوگ کنٹینیو نہیں کر پایا، اوور ٹائم کافی لگ گیا تھا، ویسے بھی کام تھوڑا زیادہ تھا ہمارا، ٹھیک ہو گیا. باقی اب موٹر چل رہی ہے، اس وجہ سے بیٹری فل ڈاؤن چل رہی ہے، میرا تو موٹر بند کرنی پڑے گی. اب چیک کرتے ہیں کیا چل رہا ہے، سولر سولر جو ہے چل ہی نہیں رہا، زیرو واٹ آ رہا ہے اوپر سے، اور 140 وولٹ 139 بیٹری، بس وہ بھی 23 ہے، اور لائٹ گئی ہوئی ہے. اور باہر کا موسم جو ہے آپ کو وہ دکھاتے ہیں چل کے اوپر، چلے چلتے ہیں. وہ آج پانی بھی ڈالنا ہم نے، اپنے کیمروں کی سیٹنگ بھی کرنی ہے اوپر، اور باقی کام جو ہے اوپر کروا لیا کیمروں کو، یہ لگانے تھے پوائنٹ وغیرہ، چیک کرو. وہ گلا ہو گیا یار، یہ بھی کل لگایا نہیں یار، بس نا ٹائم تو کافی ہو گیا تھا، وہ کہہ رہے بعد میں لگائیں گے، بعد میں بعد میں کیا لگنا، لگا ہی نہیں ابھی تک. وہی ہماری لائٹ کے یہ بھی ہم نے سنبھال کے رکھنے ہیں، کیونکہ اس کی وارنٹی ہے ہماری، ٹھیک ہو گیا. باقی چلتے ہیں اندر، اندر جا کے جو ہے نا لائٹ وغیرہ آن کرتے ہیں. باقی بائک صورت حال پہ آئیں، بارش والی سائڈ پہ تو کل سے جو ہے نا، کل بھی ہوئی ہے بارش کافی، اور آج بھی جو ہے نا اچھی خاصی ہو رہی ہے بارش، صبح یعنی رات کی ہو رہی ہے بارش، رات سے اسٹارٹ ہے، ٹھیک ہے، اور ابھی تک ہو رہی ہے فل جو ہے نا. کہتے ہیں نا ہمارا بریڈنگ سیزن الحمد للہ جو ہے نا اب آن ہوا جا کے، یعنی اسٹارٹ ہو گیا. ہمارے پنجرے بھی خراب ہو رہے ہیں آج، انشاءاللہ انہیں بھی جو ہے اندر کہنے کے سیٹ کر دیں گے. اور جو کیمرے کے پوائنٹ جو ہے نا یہ لگ گئے ہمارے، کیمرہ نیچے لگے گا تو پوائنٹ بھی ہم نے نکال دیا بھائی. باقی یہ کھول کے چلا گیا، مرغیاں میرے خیال سے آج پھر آئی ہوئی تھی ادھر، مجھے پتا چل گیا تھا کیونکہ آوازیں نیچے تک جا رہی تھیں مرغوں کی، کیونکہ جب اندر ہوں تو پھر آواز نیچے تک جاتی ہے. باقی ٹھیک ہو گیا، یہ بھی کہ مستری سے میں نے بات کی تھی، آیا تھا میں چیک کر لے تو نے کیا ہوگا، سارا پانی جو ہے نیچے آتا،
क्या नहीं, इंशाल्लाह जो अब करेंगे ना काम स्टार्ट करेंगे, थोड़ा बहुत करना है नीचे तो फिर ये हो जाएगा। तो काम करना क्यों है स्टार्ट, वो भी दिखाता हूँ आपको, चेक करो ना। ये जैसे साफ किए हमने एक वो किया हुआ ऊपर, ठीक है कि ये किया हुआ है, और नीचे जैसे भी थोड़ा वक्त में तार नहीं गुजरती थी इस वजह से, और ये मैंने अपनी डीपी लगा ली इधर, वो लगा ही ये पड़ी हुई है घर, तो यही लगा। अब ये ज़बरदस्त हो गया, लाइट कोई भी कुछ भी होता खुदा ना खासा करंट भी लगता है ना तो ये ब्रेकर बंद हो जाएंगे। वैसे डक चलनी थी तो काम मेरा ख़राब था, ठीक हो गया। वायरिंग देख लो, ओके हो गया हमारा। वही पानी गिर रहा है, इसका खतरा है यार, इसका थोड़ा सा खतरा होगा हमें। चलो यार कोई ना कोई इसका भी इंतज़ाम करते हैं, वो ढक्कन वाला होता है ना बोर्ड सा, वो उसके ऊपर ला कर लगाएंगे ताकि ये जो ख़तरा है ना हमारे ये टल जाए। बाकी अलहमदिल्ला जो है ओके होगा, सारी वायरिंग सिर्फ लाइट वगैरह लगानी है, ऊपर वाले पोर्शन की तो हम ला के लगा लेंगे क्योंकि ऊपर वाले पोर्शन में तो हमारे पार्ट है, हमने यहाँ जाना। नीचे वाला बस सब थोड़ा बहुत काम का कह रहे थे, वो मशवरा किया भी नीचे पत्थर वगैरह जो है हम लगवा लें इस वजह से। बाकी बारिश की सूरत हाल पे आओ तो फुल टाइम जो है ना काम हो पड़ा, पहले तक बहुत कीचड़ होता था, अब तो कुछ फिर भी बेहतर है, ठीक हो गया। चलो चलो पानी बारिश की वजह से कैसे अंदर आता है कोई, बस थोड़ी देर जैसे पेंट हो गया तो फिर लाइट ऊपर लग जाएंगी। बाकी ऊपर का थोड़ा चक्कर लगा के आते हैं तो क्या सूरत हाल है, पानी में ज़्यादा नहीं पड़ा हुआ, कई दफ़ा हो जाता है ऊपर वो छप वगैरह से ऊपर आ जाता ना उसकी वजह नहीं। ओके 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 उधर नहीं जाना क्योंकि ये अर्थ बहुत देती हैं। ये मैंने कहा ऐसा कल शाम को आ कहता नहीं बार इस बार आऊँगा तो कर दूँगा मैं, ओके कर चलते हैं नीचे अपना जाके जो ना दानी पानी वाली काम जो पानी वाला जो काम है वो ख़त्म करते हैं, चलते हैं और लाइटें वगैरह जो ना ऑन करते हैं। तो चल मेरा भाई ये स्विच नहीं ना लगाया मैंने इस वजह से ना एक तो ये काम वो एक बार दी हैं लगाई हैं ये लाइटें, इंशाल्लाह फिर जो ना इनकी जगह पे लगाएंगे ऊपर भी लाइटें लग जाएंगी हमारा काम ओके हो जाएगा। इधर वाला काम जो है आउट है, आउट हो पड़ा दाना सारा गीला हो पड़ा, दाना भी डालना नया इसको, इधर से बहुत बारिश आती है यार, सीट कोई ना कोई ना वही इंतज़ाम करवाना पड़ेगा इसका बाइट से। इधर पड़ी हुई थी ये भी थोड़ा गीली हो गया, बस साफ करते हैं बस जाके अच्छे तरीके से, ये हो गई ये भी शोर सर और पानी कैसे निकल रहा अंदर से क्या, चलो इसे साफ करता हूँ अच्छे तरीके से। बाकी ये लाइट चलाई है ये बस अभी थोड़ा सा काम है फिर जाना करते हैं सेट, अभी लाइट क्यों एक ये भी लग गई ना फिर हमारा काम ज़बरदस्त हो जाएगा, फिर कमरा फुल रोशन हो जाएगा, ऊपर पर लाइटें भी लग जाएंगी काम हो गया। काम लाइट वगैरह जो ना लगा के ऑन कर लिए अब जो ना फुल रोशन रोशन लग रहा है, तो जब ये लाइटें कहीं ना कहीं लग जाएंगी सही, बाकी फिर जो ना पता चलेगा कि ये ठीक है या नहीं। मतलब मुझे लग रहा है ना कि रोशनी कम है यार, मज़ा नहीं दे रही मुझे कम मन आई थी। बाकी चलो खैर ठीक है, देखते हैं क्या बनता है। बाकी ये वाली लाइटें भी लग जाएंगी ना, अभी तो एक लगी ना ऊपर रोशन हो गया काम, एक चीज भी लग जाएंगी तो काम हो जाएगा, ठीक हो गया। अब चलो यार जल्दी डालते हैं पानी वगैरह, ठीक हो पानी वगैरह डाल के और दाना वगैरह डाल के फिर देखते हैं कोई मर लायक हुआ काम करने वाला तो वो भी कर लेंगे, ठीक हो गया ना। ये जो लगा हुआ होल्डर ये वाला ये उतार लेते हैं क्योंकि इसका माना कोई काम नहीं है, ठीक हो गया ना। अल्हम्दुलिल्लाह जी पानी वगैरह सबको ओके हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी ये कुछ रिपेयरिंग वगैरह करने की है
ये गोड़े लगी हुई थी, गोड़े नीचे से निकालो, छोड़ दिया तो फिर निकाल दिया, नहीं डाल दिए, बारिश हो गया, अब हो गया मौसम अच्छा, हमारा बेटिंग सीजन स्टार्ट होने वाला है, हुआ नहीं है होने वाला, इसलिए मैं क्या जो स्टार्टिंग जो अभी स्टार्ट कर दो, अभी लबर ये पड़े हुए हैं, इसको जैसे निकाल के इधर कहीं शिफ्ट करते हैं एक बार, फिर जो है सबको इकट्ठे बाइक शिफ्ट करेंगे, ठीक हो गया ना, चलिए इधर से निकाल के एक उधर हम डाल देते हैं इस केज के अंदर, चलो ये भी काम करते हैं, तो चिल्ला में नीचे हैं वो भी साज जो है ना इधर डाल देंगे, नीचे डाएगी रोजी कोली वो इस केज में डाल के उनकी कलोनी बना देंगे, तो ये जो काम रहता है इसमें हम कर देंगे, निकाल के उन्होंने मतलब शिफ्ट कर दिए, ठीक हो गया, नीचे आकर ये घूम रहे हैं सारे, इधर आ गए ये, बाकी जो वो वाले नीचे हैं अभी छः पीस हैं वो भी उधर ही निकालते हैं, वो इधर डाल देते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जी इधर से भी जो है निकाल लिया हमने, ठीक है, और इधर भी हमने जो है एक थोड़ा गोल्डन का छोड़ दिया, बाकी वो इंशाल्लाह अगले ब्लॉग में उतारेंगे नीचे, फिर उससे स्कैट वगैरह जो है लगानी है जो वो लगाएंगे, उधर आपको एक चीज़ दिखाऊँ कितने अंडे मेरे ज़ाया हुए पड़े हैं, चलते हैं ऊपर ऊपर चढ़ के क्या दिखाता हूँ मैं, चेक करो अंडे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और एक ये दस, तो उस साइड पे भी होंगे कितने सारे उन्होंने अंडे दिए हैं और टूट गए हैं, लेकिन देते ही अंदर से जो ना नीचे गिर जाता था, मतलब ये सारे माशाल्लाह रेडी टू ब्रीड हो पड़े हैं, रेडी टू ब्रीड के ब्रीड कर रहे हैं ये, अभी इनसे हमने वन बाई वन डालना है, चलो वो भी हमने शुरू कर देना, आज एक वो चेक करें माशाल्लाह मेरे जो भी चल जाता है, चेक करो माशाल्लाह ठीक हो गया, बाकी वो भी बिस्लिंग कर रहा है बैंगलाइज का मेल, अब ये चीज़ रह गई हैं ये भी हम निकाल लेंगे, ये डब को इधर लगा के डब भी खुली छोड़ देंगे, बाकी अलहमदिल्ला हमारा काम जो है आपके हो जाएगा, फिर बाकी जो बाइक छोड़ने वाले हैं ये चीज़ें ये फिर हम बाइक इसे निकाल के फिर ये डाल देंगे उसके अंदर, केला सैर करेगा देख देख के जाएगी, फिर बाद जो होगा, बाकी दो मेल मैंने आजाद छोड़े हुए हैं, फिर इन्हें जो है थोड़ी चर्बी उपड़ी थी, मैं अगर फिर बाइक घूमूँ, और ये भी मेल है ये भी थोड़ी सी चर्बी भी पड़ी है इसलिए ये भी जो ना बाइक है, आ जा पहले नखरे करते हैं एक बार हाथ पे आ जाए तो फिर जबरदस्त हो जाता है, फिर नहीं जाता कहीं, आ जा यार गुस्सा ही कर गया तू तो है, गुस्सा ही कर गया मेरा कोको कोको, चले यार इसे छोड़ते हैं, बाकी जो काम शाम है वो भी करते हैं, ठीक है सर, आज का ब्लॉग ये करते हैं खत्म, उम्मीद आपको पसंद आया होगा, अगर पसंद आए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबाइएगा ताकि हर वीडियो सबसे पहले मिले, अब जो आने वाले ब्लॉग जो है बहुत ही चेस्ट करेंगे क्योंकि ब्रीडिंग सीजन होना है, ऊपर से जो ना गोल्डन के जो बच्चे निकलने हैं रंग बिरंगे मैग चेस्ट आ जाएंगे, तो बाकी को भी निकलेंगे, लवबर्ड की कलोनी लगा दी हमने तो मिक्स कलर निकलेंगे उसके, अब लास्ट चेस्ट आएगी पर क्या क्या बीज में निकलता है क्या क्या नहीं निकलता सब मिक्स है, बाकी इनकी भी तो भीड़ आनी है ज़्यादा होगी, असल मज़ा इनमें आता है, चलो ठीक हो गया, फिर मिलते हैं अपने खूब क्या रखेगा फिर मेरे साथ।